देखिए मोटा हल्क अपनी टूटी फूटी साइकिल चला रहा है। हंस लो आज, एक दिन मैं यही निंजा H2R लेके घूमूंगा। मैनेजर, मुझे एक बाइक चाहिए। ओए फालतू, तुझे देख के लगता है तू भिखारी है? तू बाइक खरीदेगा? बाहर निकल। अब मैं पैसा कहां से लाऊं? जो लाल पहलवान को हराएगा एक करोड़ जीतेगा। कौन है जो लाल सिंह से लड़ेगा? मैं हराऊंगा इसे। दोस्तों, मुझे आपकी ताकत चाहिए। तू मुझे हराएगा? हिम्मत है तो आ। हल्क। ये लो 1 करोड़ और जीत गया हल्क। याद है मेरी साइकिल पे हंस रहे थे? अब बताओ किसकी शान है?